हाय गाइस, गुनीत हियर एंड वेलकम टू दिस वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मैं पूरे दिन में क्या खाता हूँ, किस टाइप का वर्कआउट करता हूँ। अभी 12 o'clock हो रहे हैं, मेरे को उठे हुए अबाउट 45 मिनट्स हो गए हैं। आई गॉट अप एट अराउंड 11:15। कल रात को थोड़ा लेट हो गया था, मेरे को अभी भी नींद आ रही है, प्रॉब्लम आपको दिख रहा होगा। एंड अभी मेरे को जाना है मार्केट, लेके आने हैं थोड़ी सी ग्रीक योगर्ट, चिकन, फिश एंड सम अदर सप्लाईज। तो आई सी यू देयर। So it's around 2 o'clock और अभी मैं लंच खाने लगा हूँ। लंच में यूजुअली ईट चिकन अराउंड 250 ग्राम्स। हर बार अलग होता है। इट्स यूजुअली समटाइम्स बॉइल्ड, समटाइम्स उसका टिक्का टाइप बना देता हूँ, समटाइम्स करी के साथ, राइस के साथ चिकन ले लेता हूँ। 250 ग्राम्स ही होता है अप्रोक्सीमेटली। एंड आई यूजुअली प्रेफर चिकन ब्रेस्ट बिकॉज चिकन ब्रेस्ट में प्रोटीन ज़्यादा होता है, फैट कम होता है। It's around 250 grams of chicken. This is boiled just with a little salt, pepper and lemon juice. And साथ में I'm taking 2 rotis, 2 chapatis. हर घर में चपाती का साइज़ अलग है, यूजुअली वेट के हिसाब से देखना चाहिए। एंड अलोंगसाइड आई वॉच हाउस, काफ़ी अच्छा शो है अगर आपने नहीं देखा। I'm going to enjoy this meal. I've seen जितनी सारी वीडियोस हैं जो लोग डालते हैं that they sit and eat in front of the camera and then put a time lapse on it. I'm going to have this and then after that I'll see you in the afternoon. I'm going to be walking inside the house because I have to hit 10,000 steps every single day and यार बाहर बहुत गर्मी भी है, so I prefer walking in the house. AC environment होता है, so there's no issue and I'll keep track of my steps. Try to get in 10,000 steps. Then I'll be hitting chest, shoulder and triceps today. So I'll see you that time. So जैसे मैंने कहा था, मैं भी चल रहा हूँ, अपने 10,000 steps पूरे करने हैं मेरे को। So मैं घर के अंदर ही चलता हूँ एंड रूम से रूम जाके अपने स्टेप्स पूरे करने की कोशिश करता हूँ। आई नो साउंड्स बोरिंग एंड एक्चुअली काफ़ी हद तक बोरिंग है भी, पर मैं साथ में अपने आप को एंटरटेन रखने के लिए या तो म्यूज़िक सुन लेता हूँ या फिर फ़ोन पे कोई मूवी या कोई टीवी शो लगा के देखते देखते चलता हूँ। क्योंकि आप यार आधा घंटा 40 मिनट ऐसे चलते नहीं रह सकते, पर अगर कोई टीवी शो देख रहे हो या कोई मूवी देखते हुए चल रहे हो तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि आपने कितना चल लिया है। एंड ये चीज़ मैंने कहाँ से स्टार्ट करी, मेरे जिम में एक अंकल आते थे जो ट्रेडमिल पे चलते चलते ना सामने एक टैबलेट रख देते थे और उसके ऊपर मूवी देखते थे। तो फिर मेरे को लगा कि हाँ यार, ये बात तो सही है, मतलब बिकॉज अगर आप बाहर चल रहे हो तो सराउंडिंग चेंज हो रही है तो मज़ा भी आता है चलने में, पर अगर आप घर पे चल रहे हो तो कोई सराउंडिंग चेंज नहीं हो रही है, बड़ा बोरिंग हो जाता है। सो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि अगर आप कर सकते हो मैनेज बिना गिरे तो ज़रूर करना। अगर आप गिर गए यार, मैं पहले ही बता रहा हूँ, आई एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। आई विल बी ट्रेनिंग चेस्ट, शोल्डर्स एंड ट्राइसेप टुडे. That is a push day. I will be showing you what basic equipment I have. I'll see you for my pre-workout meal. So it's time for my pre-workout meal and अभी मैं जाके बनाऊंगा अपना pre-workout meal. It's around 5:15 right now. मैं अपना workout 6:15 के आसपास करता हूँ, तो I prefer taking my pre-workout meal at least 45 minutes to an hour before I work out. And इस meal के अंदर मैं लूँगा 3 या 4 टेबलस्पून दही, उसके साथ होगा 1 टेबलस्पून क्रश्ड जैगरी और उसके अंदर मैं डालूंगा 1 बनाना। आप सबने सुना होगा about good carbs and bad carbs, basically simple and complex. जो सिंपल कार्ब्स हैं वो इंक्लूड करते हैं सारे रिफाइंड प्रोडक्ट्स को, जैसे आपका वाइट शुगर हो गया एंड वाइट राइस हो गया, कि इनका जो फाइबर कंटेंट है वो कम कर दिया जाता है, तो इसका सारा ग्लूकोज जो होता है ब्लड स्ट्रीम में बहुत जल्दी अब्जॉर्ब हो जाता है। इसलिए इट्स बेटर टू ऑलवेज स्टिक टू कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स जो स्लोली आपको आपकी ब्लड स्ट्रीम में ग्लूकोज अब्जॉर्ब कराते हैं। सो लेट्स गो एंड मेक माई प्री वर्कआउट मील।
मैं यूजुअली इसके साथ एक ब्लैक कॉफ़ी भी प्रेफर करता हूँ अपने प्री वर्कआउट में, बट सिंस अपना कैफीन कंटेंट आजकल कम करने का ट्राई कर रहा हूँ, मैं कम क्या बिल्कुल ख़त्म करने का ट्राई कर रहा हूँ, तो मैं उसके साथ अभी ब्लैक कॉफ़ी नहीं ले रहा. See you guys for my workout at 6 o'clock. So it's 6:15 right now and I am about to hit my push day workout. तो before I start, I am going to be telling you कि मेरे पास क्या क्या equipments हैं. So मेरी सबसे पहली equipment जो सबसे पुरानी भी है, तो ये पुल अप बार है मेरे पास. Other than that, मेरे पास 2 sets of dumbbells with resistance bands. ये वाले dumbbells जो हैं these are around 12.5-15 kgs. इनको वेरी कर सकते हो. और ये है 20 kg के डंबल जो मैं कल ही लेके आया हूँ. एंड यही है. और इसके नीचे एक बेंच है. बेंच के ऊपर मैं ये कुशन्स लगा देता हूँ जिससे मेरा थोड़ा बहुत काम हो जाता है. सो अपार्ट फ्रॉम दैट मेरे पास ज़्यादा कोई खास इक्विपमेंट है नहीं. होम वर्कआउट्स को करते समय आप उनको प्रोफेशनल वर्कआउट्स के जैसे ट्रीट करें, ऐसे ट्रीट करें जैसे आप उनको जिम में कर रहे हैं. जिम में सबसे पहली चीज़ आप क्या करते हैं, जाके वार्म अप करते हैं. तो अपने वार्म अप को अपने होम वर्कआउट्स में स्किप मत करिएगा. यहाँ भी वो इक्वली इंपॉर्टेंट है. 10 से 15 मिनट एटलीस्ट अपने वार्म अप पे लगाइएगा. एंड दैट्स इट. Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed for reaching greatness, relentless you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they'll ride into smoke when the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you. Every time you bleed. And now it's time for our post-workout meal. I have surely built an appetite for that. अच्छी खासी भूख लग गई है मेरे को. So we'll go and get our post-workout meal. So you can see my post-workout meal is a protein shake alongside with a lot of fruits. So I'm going to enjoy this meal and I will see you later for dinner. तो यार ये है मेरा डिनर. बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है. फील लाइक डाइविंग इनटू इट राइट नाउ. पर क्योंकि वीडियो है तो थोड़ा इंट्रोडक्ट देना पड़ेगा. दिस इज़ एन ऑमलेट ऑफ 6 एग्स. बेसिकली इसके अंदर 3 योक्स हैं, 3 निकाल दिए थे मैंने, बाकी वाइट्स हैं. यहाँ पे है कबाब्स. ये मेरी दादी बनाती हैं. आई डू नॉट नो द रेसिपी फॉर देम बट आई कैन आस्क हर एंड अपलोड इट इफ़ यू वांट. सो इफ़ यू वांट टू नो द रेसिपी फॉर दीज कमेंट डाउन. दिस इज़ अ बिग बोल ऑफ वेजीज. इज़ नॉट रियली बिग टुडे. यूजुअली इससे डबल होता है पर आज थोड़ा कम खा रहा हूँ मैं. इज़ बेसिकली बॉइल्ड, पर एनी काइंड ऑफ वेजिटेबल इज़ फाइन. आपके घर में जो सब्ज़ी बनती है आप वो खा सकते हो. ब्रेड की जगह आप रोटी भी ले सकते हो. बहुत लोग अभी सोच रहे होंगे कि यार गुनीत तेरा लास्ट मील दिन का, वैसे मेरा लास्ट मील नहीं है, जस्ट इसके बाद एक और होगा. मेरा डिनर इतना ज़्यादा हैवी है कंपेयर्ड टू माई लंच एंड एवरीथिंग. बहुत कम फर्क है. बोथ मील्स और वुड बी आई थिंक अराउंड 800-900 कैलोरीज, मे बी मोर.
बट ज़्यादा फर्क नहीं है इनमें। और ऐसा नहीं है, मैं नहीं मानता वो बहुत सारा ब्रेकफास्ट, थोड़ा सा लंच एंड बहुत ही कम डिनर। सबका अपना रूटीन होता है। मैं रात को काफ़ी लेट तक जागता हूँ एंड मेरे को रात को बहुत सारी क्रेविंग्स हो जाएगी, मैं जाके चॉकलेट्स खा लूँगा। दैट्स व्हाई आई प्रेफर हैविंग अ हेवी डिनर, ताकि मेरे को भूख ना लगे। 2 बजे तक सोना है, ये खाना बहुत आराम से डाइजेस्ट हो जाएगा। अभी कुछ 9:45 या 10 के आसपास बज रहे हैं, तो मेरे पास आराम से 4 घंटे हैं इसके बाद। तो यूजुअली मैं खाना थोड़ा और जल्दी खा लेता हूँ, आई ईट इट एट 9। आज वो भी थोड़ा डिले हो गया बिकॉज वर्कआउट शूट करते करते बहुत टाइम लग गया। नाउ आई एम गोइंग टू एंजॉय दिस मील, आई विल सी यू आफ्टरवर्ड्स। So just wanted to talk about the supplements I am taking right now. मैंने कल ही स्टार्ट किया है अच्छे से वर्कआउट करना। सो अभी तो मैं आई एम ओनली टेकिंग वे प्रोटीन। अगर अब मैंने भी वे प्रोटीन बोल दिया, प्रोटीन शेक बोल दिया था पहले, और आपको उससे कुछ लग रहा है कि यार ये तो गलत ले रहा है, तो मेरी ये वाली वीडियो ज़रूर देख लेना। विल ऐड इन क्रिएटिन लेटर ऑन। क्रिएटिन मैं ले रहा था पहले भी, एंड क्रिएटिन एक बहुत अच्छा सप्लीमेंट है, उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। पर अगर आपको इंस्टेंटली कुछ देखना है तो मैं नीचे कुछ लिंक्स छोड़ दूंगा जो अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है क्रिएटिन के बारे में। आज के ओवरऑल मैक्रोज एंड टोटल कैलोरीज मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो आप देख सकोगे। ये कैलकुलेटेड ही है, मैं ऐसे कुछ भी नहीं खाए जा रहा हूँ, मैं हर चीज़ कैलकुलेट करके ले रहा हूँ। देयर इज दिस गाय कॉल्ड कोच ग्रेग, his channel is Greg Doucette though, but people know him as Coach Greg. He talks about these 0 calorie drinks all the time. He says no calories, no problem. काफी हद तक सही है वो भी, देखो, पर everything in moderation is good. अगर आप कुछ भी एक्सीड कर रहे हो, चाहे आप हेल्दी खाना भी ज्यादा खाओगे तो आपके लिए अच्छा नहीं होगा, तो गंदी चीज तो ज्यादा प्लीज मत करो, ठीक है। सो इट्स 12:30 राइट नाउ एंड अभी मैं जाके अपना लास्ट मील लेने वाला हूँ दिन का। लास्ट मील इज गोइंग टू बी 250 ml ऑफ मिल्क एंड अ स्कूप ऑफ वे प्रोटीन अलॉन्ग विद अ लिटिल बिट ऑफ ड्राई फ्रूट, मतलब थोड़े से आमंड्स होंगे और एक पूरा वॉलनट होगा, बेसिकली 2 halves, एंड दैट शुड बी माई लास्ट मील ऑफ द डे। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया, इफ़ यू लाइक द होल डे काइंड ऑफ थिंग, अगर आपको पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना। अगर आपको फिटनेस रिलेटेड कोई स्पेसिफिक क्वेरी है तो आप मेरे को मेरे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो थम्स अप कर देना यार, लाइक दे देना इस वीडियो को, और अगर आपने मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके कर दो।